फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को टाइपिंग के बारे में कुछ अच्छे टिप्स दूंगा। और मैं स्टार्ट करता हूं। स्टार्टिंग में आपको बस ये फोकस करना है कि अपना ध्यान जो है आपकी स्क्रीन पर हो, जो टाइप मैटर हो रहा है उस पे नहीं रखना है ध्यान। आपका ध्यान जो मैटर आपको दिया गया है उस पे होना चाहिए। वहाँ अगर आपको कुछ दिखे रेड कलर का तो आप समझिए एरर हो गया। वहाँ बैक जाइए, आराम से, हड़बड़ाना नहीं आपको, आराम से बैक जाइए, बैक स्पेस उसको ठीक करिए, फिर आगे बढ़िए। क्योंकि 2 वर्ड तक आपको बैक स्पेस अलाउ है, जो कि ठीक है। आप स्क्रीन पर अगर ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा कि आपका कौन सा वर्ड रॉन्ग हो रहा है। आप बैक जाके उसको ठीक कर सकते हैं। और आपकी उँगलियाँ जो है वो सारे वर्ड्स को याद की हुई हैं। अगर आप प्रैक्टिस में अच्छे हैं तो आपकी उँगलियाँ, जो आपकी ब्रेन मसल्स होती है एक, वो सब कुछ याद रखती है। तो आपको परेशान नहीं होना है कि हमको ये वर्ड नहीं याद आ रहा, कहाँ जाएगा। ऑटोमेटिक आपकी उँगली उस वर्ड पे आराम से पहुँच जाएगी। और आपको शुरू में जब आप स्टार्ट करें ना टाइपिंग, तो आपको धीरे धीरे करना है, एक भी वर्ड रॉन्ग नहीं करना है। भले स्पीड 8 की हो, 10 की हो, 20 की हो, हड़बड़ाना नहीं है एकदम। मैंने हाईकोर्ट टाइपिंग और जूनियर असिस्टेंट 2019 और 1262 ऐसे 5-6 टाइपिंग क्वालिफाई किया है हमने। इस समय मैं हाई कोर्ट में हूँ। और आपको मैं ये बता रहा हूँ कि आप टाइपिंग आराम से करेंगे, आराम से हो जाएगा। हाई कोर्ट में ऐसा कुछ नहीं था कि वो जैसे ये पीला हो रहा है वर्ड उसे टाइप करें, वहाँ कुछ नहीं। वहाँ आप टाइप करिए, आप टाइप करिए, आप खुद ही समझिए आप किस वर्ड पे हैं, कौन सा वर्ड आप टाइप करें। लेकिन यहाँ तो बहुत ही आसान है। यहाँ पर जो वर्ड आपको टाइप करना है वो येलो कलर में हो जाएगा। और बिल्कुल बिल्कुल ऐसी ही स्क्रीन आपको वहाँ पे मिलेगी। ये सॉफ्टवेयर है सोनी टाइपिंग का। सेम ऐसे ही आपको आएगा एग्ज़ाम सेम। इसलिए मैं आपको ये आपको सजेस्ट करूँगा कि सोनी टाइपिंग का आप 1 महीने 2 महीने का जो भी है, शायद 299 का है 1 महीने का, आप उसको परचेज़ कर लीजिए और खूब टाइपिंग करिए। अब आइए हम आपको टाइपिंग करके अपनी स्पीड दिखाते हैं। हमारी वैसे स्पीड इस समय ठीक नहीं होगी, मतलब हमको अंदाज़ा नहीं है अभी, क्योंकि मैं स्पीड में अपनी ऑफ़िस में टाइप नहीं करता, इसे या मतलब आराम से करता हूँ। तो स्पीड हो सकता है ठीक ना आए हमारी, लेकिन हम आपके सामने ये बताने का प्रयास करेंगे कि कैसे टाइपिंग करनी है। एट लास्ट हमारी हमारी स्पीड भी आपको पता चलेगी। तो ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरी स्पीड आई है 32 वर्ड पर मिनट। और लास्ट वर्ड ना टाइप होने की वजह से मेरी एक्यूरेसी आई है 99.39%।
और स्पीड चाहिए 25 की, और मैंने टोटल वर्ड 163 टाइप किए हैं और रिज़ल्ट में क्वालिफाइड लिखा है, तो ठीक है हमारी स्पीड। अभी मैं इसको 45 तक लेके जाऊँगा, और 45 अगर हो जाएगी तो कोई बहुत प्रॉब्लम नहीं होगी। और आपको ध्यान रखना है कि आपको खरीदना है सोनी वाला ही, और कोई टाइपिंग सॉफ्टवेयर आपको यूज़ नहीं करना है अगर आप आसानी से पास होना चाहते हैं। अच्छे वर्ड्स होते हैं, अच्छे कंटेंट होते हैं, कोई गलती नहीं होती है, और आपको रिज़ल्ट प्रॉपर उसी वे में प्रदर्शित किया जाता है जैसा यूपीपीएससी जूनियर असिस्टेंट में माँगता है। इस समय रूल क्या है, 5 मिस्टेक आपकी माफ़ है, छठवीं मिस्टेक पे यानी 1 मिस्टेक आपकी काउंट होगी और उससे 5 को मल्टीप्लाई किया जाएगा, मतलब 5 वर्ड आपका सही काट लिया जाएगा। ऐसे ही स्पीड यहाँ पे होती है। और एक मेथड 2 दिया गया है। मेथड 2 पे अगर आप यहाँ पे आते हैं, ये वाले पे, मेथड 2 पे ही हैं, ये वाले पे आप जाते हैं तो अलग स्पीड आपकी आती है। यहाँ पे हमारी स्पीड आ गई 33 वर्ड और 99.39% एक्यूरेसी है। तो दोस्तों, मैं आपसे उम्मीद करूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, और आगे भी मैं आपके लिए टाइपिंग पर आधारित अच्छी-अच्छी वीडियो, अच्छे-अच्छे रूल्स लेके आता रहूँगा, और आपको ऐसे आपकी हेल्प होगी और आप अच्छा करेंगे अपनी टाइपिंग में। थैंक यू।